मिस्टर निधि जी, निधि जी आपका कॉल बज रहा है। निधि जी प्लीज़ कॉल उठा लीजिए ना। निधि जी आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है। निधि जी प्लीज़, निधि जी आप कहाँ पे हैं? प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल। निधि जी प्लीज़ पिक अप द कॉल।